अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए फ़्रिज की एक बहुत अच्छी टिप लेकर आई हूँ। क्योंकि हम अक्सर बहुत ज़्यादा मील प्रेप कर रहे होते हैं तो फ्रिज में जगह कंजेस्टेड हो जाती है, जिसकी वजह से चीज़ें रखने में मसला, निकालने में मसला होता है। तो उसके लिए मुझे बहुत मसला होता था। मैं बहुत ज़्यादा मील प्रेप करती हूँ बच्चों के लंच बॉक्स के लिए। तो उसके लिए मैंने एक आइडिया निकाला। मैंने अपनी फ्रिज की सारी जालियाँ निकाल के उसमें सारे डिस्पोजेबल सारे डब्बे भर दिए। ये देखें, इस साइज़ के डब्बे मेरे पास बहुत सारे थे, तो इसकी वजह से भी बहुत सारी जगह बची है। अगर आप चाहें तो डिस्पोजेबल डब्बे भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप डिफरेंट डब्बे भी रखेंगे तब भी बहुत सारी जगह बचेगी। जालियों में इतनी सारी चीज़ें नहीं रखी जाती, और अगर बैग्स रखें जिपलॉक तो वो और ज़्यादा मैस होना शुरू हो जाते हैं। और डब्बों में यह है कि चीज़ सेफ़ रहती है, मैस नहीं होती, गिरती नहीं है, एक दूसरे में चीज़ों की स्मेल नहीं जाती। तो आप बताइएगा आपको ये मेरा आइडिया कैसा लगा। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।